ये दोस्तों आप लोग भी इस तरह की ट्रिक्स आजमा कर जो है अपने बिजली के बिल को जो है बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं। जैसे कि आजकल जो है लोगों को बिजली के बिल जो है बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। उस लिहाज से मैंने मुनासिब समझा कि इस तरह की वीडियोस जो है दोस्तों आप लोगों के लिए होनी चाहिए। अभी कूलिंग पूरी करने के बाद इसने कितने एम्पेयर जो है वो कम कर दिए हैं। अभी देखिएगा दोस्तों, ये देखिएगा, ये जो एम्पेयर मीटर है 1.5 एम्पेयर पर दोस्तों ये चल रहा है। और रात के टाइम दोस्तों अक्सर मैंने इसको नोटिस किया है, ये बिल्कुल 0.9 और 1 एम्पेयर के दरमियान, यानी कि आधा एम्पेयर और मज़ीद जो है इसका कम हो जाता है। अब ये 24 पर चल रहा है, देख लो दोस्तों 1.5 एम्पेयर पर जो है ये हमारा एसी चल रहा है। अभी मैं तो ये दोस्तों कुछ ट्रिक्स होती हैं इसके एम्पेयर डाउन करने की। जब आपका बॉडी टेम्परेचर ठीक हो जाएगा उससे भी जो है आप लोगों को सर्दी लगेगी जब वो 1 एम्पेयर पर चलेगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हमारे पास डालस का एसी आप देख सकते हैं 24 पर जो है ये चल रहा है। यहाँ पर साइड पर जो है एम्पेयर मीटर भी लगाया गया है। ऊपर जो आप ऑप्शन देख सकते हैं 24 और ECO यानी कि इको पर जो है वो एसी चल रहा है, यानी कि समझ के एनर्जी सेविंग मोड पर। बहुत ही सिंपल स्टेप है, इसको आप लोग कैसे यानी कि इको पर ला सकते हैं। यहाँ पर रिमोट पर मैं आप लोगों को ऑप्शन दिखा देता हूँ। रिमोट पर जो है आप लोग जब देखेंगे यहाँ पर जो है शॉर्टकट का जो है बटन जो है वो लगा हुआ है। आप लोग इसको प्रेस करेंगे तो वो शॉर्टकट यानी कि इको मोड पर चला जाएगा। अभी कमरे में जो है फ़र्ज़ करें अगर आपका एसी जो है 1.5 टन का चल रहा है, रनिंग हालत में है, 8 से 9 एम्पेयर जो है वो बिजली की कंजप्शन कर रहा है और उसको आप लोग कम करना चाहते हैं। अगर आप लोग इको का बटन दबाएंगे, अगर आप लोग शॉर्टकट या इको का बटन जो है वो दबाएंगे तो वो बिल्कुल हाफ एम्पेयर पे यानी कि आ जाएगा। 4.5 या 4 एम्पेयर पर वो जो है आपका एसी जो है चलना शुरू हो जाएगा। अभी जब उसके बाद दोस्तों ये होगा कि जब आपके एसी की कूलिंग जो है, कमरे की कूलिंग जो है बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी तो आपका एसी कितने एम्पेयर पर आ जाएगा अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। अभी एम्पेयर मीटर साल लगाया गया है। मैं ये देखें दोस्तों 24 इको पर एसी है और आप लोग रिमोट से भी देख सकते हैं बिल्कुल जो है वो कूल पर चल रहा है। एसी जो है हमारा बिल्कुल यानी कि कूल सेटिंग पर जो है वो एसी चल रहा है। दोस्तों इन्वर्टर को एसी को चलाने का यानी कि तरीकाकार है एक, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले तो इन्वर्टर एसी जो है, जब आपका इन्वर्टर एसी चलेगा तो आप लोगों का फ़ैन जो है, सीलिंग फ़ैन जो है वो बंद होना चाहिए। सबसे पहली शर्त तो ये है। दूसरा, इन्वर्टर एसी का लगाने का इंतखाब उस जगह पे करें कि जहां पर आपको बिल्कुल सामने जो है उसकी हवा आपको सोते हुए, या आज जहां पर बेड है, आपका बेड वॉल है, वहां पर बिल्कुल यानी कि उसके ऊपर आपको लोगों का एसी जो है वो होना चाहिए। एक तो ये शर्त होगी। और उसके बाद जो है एसी का इंतखाब वो करें जिसमें इको मोड हो। यहाँ पे कुछ जो है एसी हैं, ओरिएंट का एक एसी है, कुछ मॉडल है उसमें, और ये डालस में भी जो है ये मॉडल है। अभी अगर मैं पहले आप लोगों को एम्पेयर दिखा दूं, देखिए कितनी देर से एसी जो है वो चल रहा है, लेकिन अभी कमरे की जो है वो कूलिंग बिल्कुल पूरी है, बिल्कुल यानी कि गर्मी का कोई एहसास में यहाँ पर मौजूद नहीं है। ये 4 यानी कि 4.5 एम्पेयर पर जो है हमारा एसी चल रहा था, लेकिन अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि अभी कूलिंग पूरी करने के बाद इसने कितने एम्पेयर जो है वो कम कर दिए हैं। अभी देखिएगा दोस्तों, ये देखिएगा, ये जो एम्पेयर मीटर है 1.5 एम्पेयर पर दोस्तों ये चल रहा है। और रात के टाइम दोस्तों अक्सर मैंने इसको नोटिस किया है, ये बिल्कुल 0.9 और 1 एम्पेयर के दरमियान, यानी कि आधा एम्पेयर और मज़ीद जो है इसका कम हो जाता है। अब ये 24 पर चल रहा है, देख लो दोस्तों 1.5 एम्पेयर पर जो है ये हमारा एसी चल रहा है। अभी मैं इसका जो इको बटन है वो अगर बंद कर दूंगा, ये देखें दोस्तों, अभी ये इको आना बंद हो गया शॉर्टकट। अभी देखें दोस्तों, अभी एम्पेयर जो है अभी भी बिल्कुल यानी कि वहीं पर हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा ऊपर जो है एम्पेयर जाएंगे, अभी 2 पर, यानी कि 4.5 एम्पेयर से ऊपर नहीं जाएगा दोस्तों। ये अगर आप लोग इको का बटन जो है वो यूज़ करते हैं, आपका एसी जो है 1.5 टन का 4.5 एम्पेयर पर आ जाएगा। जबकि नॉर्मल जो एसी है, इन्वर्टर एसी है ग्री का या किसी और भी कंपनी का, जो कि 8-9 एम्पेयर से नीचे नहीं चलता। अक्सर हायर के कुछ ऐसे मॉडल हैं जो कि आप लोगों के बिल्कुल यानी कि 10-11 एम्पेयर पर भी 1.5 टन का एसी जो है वो आप लोगों का चलता है। तो ये दोस्तों कुछ ट्रिक्स होती हैं इसके एम्पेयर डाउन करने की। और
कूलिंग जाहिर सी बात है, जिस एसी ने 11 एम्पेयर पर चलना है और जिस एसी ने 4 एम्पेयर पर चलना है, कूलिंग थोड़ी सी फर्क होगा। लेकिन जब दोस्तों आप लोगों का एसी बिल्कुल बेड वॉल के सामने होगा, बिल्कुल बेड के ऊपर हवा आ रही होगी, और उससे ये होगा कि जब आपका बॉडी टेम्परेचर ठीक हो जाएगा, उससे भी जो है आप लोगों को सर्दी लगेगी जब वो 1 एम्पेयर पर चलेगा। ये देखिए दोस्तों, ये आहिस्ता आहिस्ता जो है एम्पेयर जो है ऊपर लेके जा रहा है, लेकिन अगर मैं फिर से इसका इको बटन दबा दूं तो ये फिर से एम्पेयर जो है डाउन कर देगा। ये देखिए, अभी 5 एम्पेयर पर था, अभी देखिएगा दोस्तों ये कोई बहुत ज़्यादा देर नहीं लगेगी, ये बिल्कुल जो है डाउन कर देगा एम्पेयर। अगर आप लोग, मैं आप लोगों को ज़रा जल्दी दिखाऊंगा, अभी 24 पर चल रहा है, ये मैंने 27 पे किया। अभी देखिएगा दोस्तों इसके एम्पेयर किस तरह से जो है वो नीचे आते हैं। ये देख लें दोस्तों, एम्पेयर जो है बिल्कुल डाउन होने शुरू हो गए हैं। ये अभी 3 एम्पेयर पर जो है ये आ चुका है और अभी 2 एम्पेयर पर आ गया है। इसी तरह से दोस्तों करते करते ये यानी कि ये जो 1.5 एम्पेयर पर 1 एम्पेयर पर जो है एसी चलेगा। दोस्तों इसको चलाने का तरीकाकार जो है ये है। तो इस तरीके से दोस्तों आप लोग भी जो है अपने एसी को जो है इस तरह से चला सकते हैं। आप लोग बहुत ज़्यादा चिल ना करें कमरे को, लेकिन अगर आपका कमरा चिल नहीं भी होगा, आपका एसी जो है बिल्कुल बेड के ऊपर है, आप लोगों को कोई भी उसमें प्रॉब्लम नहीं होने वाली कि आप लोग जो है, क्योंकि जब आपका एसी चलता होगा आपका बॉडी टेम्परेचर जो है बिल्कुल ठीक होगा, तो आप लोगों को उसमें कोई इशू नहीं आने लगा कि कूलिंग कम है या फिर बहुत ज़्यादा आप लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ने लगी। तो ये देखें दोस्तों, अभी 1.3 एम्पेयर पर जो है हमारा एसी जो है वो चल रहा है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, और इसी तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप लोग हमारे चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लें, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, और इसको आप अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों के लिए भी आसानी पैदा हो, ताकि उन लोगों का बिजली का बिल भी जो है वो कम आए। तो ये ट्रिक आजमा कर जो है, अगर आप लोगों का एसी बेड से बहुत ज़्यादा दूर है तो आज ही उसको जो है एडजस्ट करवाएं बेड के बिल्कुल करीब, ताकि आप लोगों को जो है ईजी हो। अभी देखिए दोस्तों एसी भी चल रहा है, लेकिन ये कि एम्पेयर देख रहे हैं आप लोग दोस्तों 1.4, ये एम्पेयर मीटर बिल्कुल ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है। ये एसी के साथ ऑलरेडी मैंने लगाया हुआ है, क्योंकि मैं खुद एसी का काम करता हूं, इसलिए दोस्तों आप लोग भी इस तरह की ट्रिक्स आजमा कर जो है अपने बिजली के बिल को जो है बहुत ज़्यादा कम कर सकते हैं। जैसे कि आजकल जो है लोगों को बिजली के बिल जो है बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, उस लिहाज से मैंने मुनासिब समझा कि इस तरह की वीडियोज़ जो है दोस्तों आप लोगों के लिए होनी चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।